चलो इन्हें थोड़ा लाभ ऐड हो गया मैं भाई बाबा दे मेरा भैया का एक्सीडेंट होता है भाई पल्ले पास है यार इधर इधर बताओ मैं पढ़ा चलो यार तो गर्मी भैन गया कितने हो गया ओके जी चल यार चल ये और कितने मिनट है सब क्या करा पहले हम क्या कर रहे हैं